वेलकम टू आईजीएम कोचिंग इंस्टीट्यूट। दोस्तों एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि दोस्तों आपको पता होगा कि एएलपी और हमारा टेक्नीशियन वालों का दोस्तों यहाँ पर रिजल्ट आ चुका है, मास्टर की आ चुकी है दोस्तों। तो आपको किस प्रकार चेक करना है, प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। अगर दोस्तों पहली बार मेरे चैनल को विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि रेलवे के दोस्तों यहाँ पर पल पल की न्यूज़ आपको देता रहता हूँ इस चैनल पर। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको कैसे चेक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले आरआरबी पटना पर आना है। चाहे आप कोई भी जोन से आपका जो आपने फॉर्म फिल किया हो, आप कोई भी जोन से हैं, प्लीज़ आप लोग यहाँ पर आरआरबी पटना पर आकर अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर आपको एक नीचे लिंक प्रोवाइड किया गया है। देखो यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है, ये आपको दिख रहा होगा लाल कलर में, व्यू फर्स्ट स्टेज सीबीटी स्कोर एंड द मास्टर क्वेश्चन पेपर विथ फाइनल आंसर की। देखिए आपका जो मास्टर क्वेश्चन पेपर है और आपकी फाइनल आंसर की है दोस्तों यहाँ पर आ चुकी है। आपको कैसे चेक करना है, देखिए इसको दोस्तों क्लिक करना है और देखिए आपका ये नया एक बॉक्स खुल जाएगा। जैसे कि आपको पता होगा यहाँ पर हमारा रजिस्ट्रेशन नंबर, आपकी यूजर आई डालना है, यहाँ पर अपने डेट ऑफ बर्थ डालनी है और नीचे यहाँ पर एक अपना कैप्चा यहाँ पर डालना है। देखिए दोस्तों कुछ लोग हमारे जो 1 नंबर 2 नंबर या 3 नंबर से जो आपके बाउंड्री मार्क्स पर थे दोस्तों, उनका सिलेक्शन हो चुका है। दोस्तों यहाँ पर हमें बहुत सी जानकारी मिल रही है कि दोस्तों यहाँ पर आपका सिलेक्शन हो चुका है। जो लोग पिछली बार क्वालिफाई नहीं हुए थे दोस्तों, वो लोग भी यहाँ पर क्वालिफाई हो गए हैं। अगर दोस्तों आप लोग में से कोई क्वालिफाई नहीं हुआ है तो प्लीज़ आप लोग यहाँ पर दोस्तों आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और अपनी डेट ऑफ बर्थ डालिएगा, मैं आपकी पूरी सहायता करूँगा। और दोस्तों एक और यहाँ पर जो कोडिंग हुआ है दोस्तों इस बार, वो जान लीजिए। यहाँ दोस्तों यहाँ पर आपकी फाइनल आंसर की मैं यहाँ पर 71 72 73 74 कुछ ऐसा लिख के दोस्तों आ रहा है। दोस्तों इसकी आप लोग घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि ये 71 72 73 और 74 इसलिए आ रहा है दोस्तों कि रेलवे ने दोस्तों यहाँ पर जो गलत क्वेश्चन थी आपकी मास्टर आंसर की में दोस्तों, वो साफ साफ यहाँ पर हटा दिए गए हैं और आपका जो रिजल्ट बना है वो 71 72 73 74 क्वेश्चन पर बना है। ठीक है दोस्तों। अभी दोस्तों इस प्रकार कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है दोस्तों, ये हम लोग अपना सेंस लगा रहे हैं। तो प्लीज़ आप लोग यहाँ पर देख लीजिए, इंतजार कर लीजिए, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। और अब अपना यहाँ पर आंसर की यहाँ पर मैच कर लीजिए दोस्तों, जो पिछला आंसर की था उसमें क्या बदलाव हुआ है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपना रिजल्ट को चेक कर सकते हैं, मैंने जो बताया है। तो प्लीज़ आप लोग सब लोग यहाँ पर चेक कर लीजिए, और आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो प्लीज़ यहाँ पर कमेंट कीजिए और मैं आपका फ़ोन नंबर कमेंट कीजिए, मैं आपको पूरी सहायता करूँगा। दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।